उसके लिए डाइजेस्टिव सिस्टम को स्टिमुलेट करना पड़ेगा, डाइजेशन जूसेस का सेक्रेशन होगा। उसके लिए हमारा न्यूरोथेरेपी है जो आपके मेटाबॉलिज्म, आपके ग्लैंड सिस्टम को स्टिमुलेट करता है ताकि आपने जो खाना खाया वो पूरा बर्न हो जाए, सक हो जाए। जिनको चिपचिपा स्टूल आता है, पॉट गंदा हो जाता है ना, डाइल्यूट हो जाता है वाटर में, वो स्टूल जो है यूरिक एसिड का सिम्टम है। स्टूल हार्ड आना चाहिए, शेप में आना चाहिए, कम्बोर्ड में क्लियर दिखना चाहिए, पानी गंदा नहीं होना चाहिए, डाइल्यूट नहीं होना चाहिए। इट मीन्स स्टमक ठीक है। आइए मेरी साइड करवट लीजिए, इस साइड करवट लीजिए, बस। हाँ सीधे। क्रैक आया, इस साइड हो गया। खड़े होइए, इस साइड आइए। हाँ अभी इनके बाद बताओ। ओके, यूरिक एसिड चेक कराओ। यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, मुझे ऐसा लगता है। अगर एड़ी में दर्द आ रहा है, हाँ एड़ी में आ रहा है, मतलब अगर एड़ी में दर्द आ रहा है तो यूरिक एसिड बढ़ रहा है। ठंडा गर्म दोनों की सिकाई, एक में गर्म पानी एक में ठंडा पानी, ठंडे में रखा फिर गर्म में रखा, ठंडे में रखा फिर गर्म में रखा, उससे ठीक होएगा। और यूरिक एसिड अगर बढ़ा हुआ आता है तो प्रोटीन डाइट बंद कर देंगे। प्रोटीन डाइट नहीं लेना अगर यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, इमीडिएट कराइए, ठीक है। ये सब यूरिक एसिड की वजह से, ये पेन आना यूरिक एसिड।